وقال الله تعالى شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن بعد مريضا او على سفر فعده من ايام اخرى قال لقد صدق النبي مجمعنا الاسلام ومن الهدى مجلس دعوه الدعوه رمضان مبارک میں آپ کی عمل ہے قرآن و سنت کی روشنی میں روزے کے کیا فضائل ہیں ان میں سماعت کی باقی آج کے سبق کا امام خصوص روزہ کے جو احکام مسائل ہیں ان شاء اللہ اس سلسلے میں پوچھیے ہم مسائل سماعت کریں گے باقی چونکہ بہت بڑا مختصر ہوتا ہے ممکن ہے بہت ساری چیزوں کے حوالے سے بھی بہترین پیش نہ کروں مثال کی وجہ سے تاکہ مختصر وقت میں پیش کر مسائل آپ کے سامنے آ جائے اور ہمارے روزوں کے حوالے سے ہمیں صحیح جانکاری قرآن و سنت کی روشنی میں مل جائے گا سر یہ ہے جس ساتھی کو بھی کسی بھی مسئلے کے حوالے سے تفصیل کی ضرورت ہو دلیل کی ضرورت ہو تو آگے میں دور کر سکتے ہیں عموماً ہم اور آپ جو روزہ رکھ رہے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ روزہ نام ہے صبح زارت سے آدمی کھانا پینا چھوڑ دے شہوت وغیرہ سے اپنے آپ کو روک لے اور غروب شمس تک ان چیزوں سے روکا رہ جائے تو یہ اس کا روزہ ہے لیکن قرآن و سنت کی روشنی میں بلا شبہ درجہ تعلیم ڈیفینیشن میں روزے کی یہی ہے لیکن روزے کو جب تک اس کے غروب کے ساتھ اس کے آداب کے ساتھ اس کے شروع اور غروب کے ساتھ پورا نہ کیا جائے سب سے پہلی بات ہے وہ یہ کہ نیت کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے اللہ کے حضور نیت بنیادی شرط ہے وہ صرف روزہ ہی نہیں ہمارا جو بھی عمل ہے اس میں نیت کا عمل اثر بہت بڑا اثر ہے بغیر نیت صادقہ کے جب تک ہمارے اس عمل کی انجام دہی میں اللہ کی رضاگوئی مقصود نہ ہو رب العالمین کی خوشخبری مقصود نہ ہو تب تک وہ اللہ کے حضور جو عمل مقبول نہیں ہوتا اگر اس میں ہماری نیت کے اندر کھوٹ ہو جائے کہ کب آ جائے یا گالیا جائے تو وہ عمل کرنے کے باوجود ہی کر تو نیت کرنا بہت ضروری ہے اور بالخصوص جو اس مہینے کے اندر روزے رکھ رہے ہیں یہ فرض روزے میں ان کی نیت صبح صادق جس طرح سے ہم کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس وقت کے بعد اب میرے لیے کھانا پینا بند ہے غروب شمس تک تو اس وقت سے پہلے پہلے کھانے پینے کا جو وقت ہے آخر اس کے ساتھ ساتھ ہی ہماری نیت کا ہونا بھی ضروری ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس سلسلے میں مان لم یجمع الصیام قبل الفطر فلا صیام سید ابو داؤد کی روایت ہے حدیث نمبر 2143 ہے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس نے صبح صادق سے پہلے پہلے نیت نہ کی اس کا روزہ نہیں کوئی عام روایت ہے جو صحیح بخاری کی روایت ہے انما الاعمال بالنیات تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر بندے کی جیسی نیت ہوتی ہے اسی حساب سے اس کے اللہ رب العالمین جو دور سے جو اجر مرتب ہوتا ہے اجر ملتا ہے انما الاعمال بالنیات تو نیت صبح صادق سے پہلے پہلے فرض روزے میں ہونا ضروری ہے نیت سے جڑی ہوئی کچھ اور بھی چیزیں ہیں جن میں سے ایک اہم بات یہ ہے کہ کیا نیت زبان سے کہنا ضروری ہے اس کی نیت ضروری ہے واجب ہے لیکن کیا یہ زبان سے کہنا ہے یا صرف نیت دل کے ارادے کا نام نیت نام ہی ہے بلا شبہ دل کے ارادے کا زبان سے انہیں عبادات کے اندر نیت کی جائے گی جن عبادات کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زبان سے نیت کرنا ثابت ہے عمرہ آپ کرنے جائیں تو عمرہ کے لیے جو عمرہ کرنے والا ہے اس کے لیے زبان سے نیت کرنا ضروری ہے
हज करने के लिए जो शख्स जा रहा है, हज करने के लिए उसके लिए समान से नियत उतारना जरूरी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो पुकारते हैं, ये जो तल्बिया पुकारते हैं हज्जाज, ये नियत ही। तो नियत जिन इबादात के हवाले से समान से साबित है उसमें नियत करना समान से जरूरी है, लेकिन जिन इबादात में आकाए अपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नियत जबान से साबित नहीं है उसमें जबान से निकल के नियत का माना है कि दिल का इरादा, दिल के अंदर ये ख्याल ही नहीं साफ होना चाहिए कि मैं ये अलग करने जा रहा हूँ, मैं सहरी खा रहा हूँ ताकि मैं हाथ का रोजा रखूँ। और लोगों की जबानों पर जो हुकूमत एक नियत है या अल्फाज चढ़े हुए हैं या इबादात पे बहुत से लोग इसका एहतमाम करते हैं, लोगों को पढ़वाते हैं कि रोजे शहरी का वक्त खत्म हो गया है और आप नियत कर रहे हैं कि 100 दिन रमजान, तो ये अल्फाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी हदीस से ज़ईफ हदीस से भी साबित किए। हालांकि ज़ईफ वो हदीस होती है जिस पर अमल नहीं किया जाता है, किसी गैर नबी की वो बात होती है अपने के अंदर बनाई हुई जिसको नबी की तरफ मनसूख लोग कर देते हैं, किसी वजह से सही और ज़ईफ का जवाब आप सुनते हैं, सही हदीस वो कहलाती है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मानों में हदीस है, और ज़ईफ वो चीज होती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस साबित नहीं होती बल्कि गैर नबी की बात। तो किसी ज़ईफ हदीस से भी नियत में या ये अल्फाज गलत साबित नहीं। और जैसा कि मैंने जिक्र किया कि नियत सुबह साबित से पहले जरूरी है, अलबत्ता इसके खिलाफ ये फर्ज रोजे में बात, ये सुबह साबित से पहले नियत करना जरूरी है ये फर्ज रोजे, लेकिन अगर नफ रोजा है तो बात हदीस रसूल से साबित है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत आयशा रजी अल्लाह तआला का बयान फरमाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मेरे पास आए जबकि सूरज निकल चुका था, दिन की रोशनी में मेरे पास आए और जिक्र किया कि हर दिन का विषय क्या तुम्हारे पास कोई खाने पीने की चीज है। आयशा रजी अल्लाह तआला का फरमाती है कि उस वक्त खाने पीने की घर में कोई चीज मौजूद नहीं थी, तो मैंने अर्ज किया या रसूलल्लाह इस वक्त कोई चीज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तब मैं रोजे से। इसी तरह से किसी हदीस में जिक्र फरमाती है कि एक दिन उसके बाद फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह से हलवा हदीये में आया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लाओ मैं मुझे भूख लगी है मैं खा लेता हूँ, वरना तो सुबह से मेरे रोजे की नियत से मैं रोजे की नियत से था रोजा रखे हुए। तो इससे ये बात मालूम हुई कि गोया नफ रोजा आदमी कभी भी किसी भी वक्त तोड़ भी सकता है, और साथ ही ये बात मालूम हुई कि नफ रोजे की नियत सुबह साबित से पहले जरूरी नहीं है बल्कि दिन के अंदर सवार से पहले पहले की जा सकती है। इमाम अबू हनीफा की तुलना है कि यही तो बात है। बाकी रोजे के आदाब में से एक अहम चीज है सहरी खाना, और सहरी से जुड़े हुए यही एक मसाइल है। आप ध्यान दें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिलसिले में बहुत सी हदीस है जिनसे ये बात साबित होती है कि आदमी को बिना किसी उम्र के आदमी सोता रह गया कि अलग बात है, लेकिन सहरी हर मुमकिन जगह आदमी को खाने का एहतमाम करना चाहिए, उसके लिए उसी हिसाब से आदमी अपना वक्त जो है टाइम टेबल तय करें, अलार्म लगाए, जो भी सूरत हो वो अपने उठने का एहतमाम करने की कोशिश करें और शहरी के वक्त में शहरी खाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था सर आओ बड़ी नफी सोलो रिवर का शहरी खाओ क्योंकि शहरी खाने में बरकत है। सही बुखारी हदीस नंबर 1923। और इसी तरह एक हदीस या अल्लाह ने अल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लून अलल मुसल्लिन हसन दर्जे की रिवायत अब तरदीद का नजर है मुतरदीद का तरीके हदीस आई हुई 1066 नंबर है कि बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते मुतसाहिरीन सहरी खाने वालों पर रहमत भेजते, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन पर रहमत नाजिल करता है खुसूसी अपना फजल और करम नाजिल करता है कि जो सहरी का एहतमाम करते हैं सुबह उठते हैं और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदायगी करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से कहां तक फरमाया है हदीस के अल्फाज में वसा करो व तो बिजिर प्रति मिलना ये हसन दर्जे की रिवायत सही मुतरदीद के अंदर आई हुई 1071 नंबर है कि सहरी खाओ गरजे एक घूंट पानी के दिन। इस हद तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सुन्नत की अदायगी के हवाले से हमें तरगीब दी, लेकिन आज कितने ही लोग हैं शायद वो लापरवाही के शिकार हैं
और ये कि सुस्ती और कोताही के इस हद तक शिकार है कि वो रात नहीं जो कुछ काफी लेते हैं और सुबह उठने का वो एहतमाम नहीं करते हैं, ताकि फजर की नमाज भी उनकी जाती रहती है। रमजान का महीना चल रहा है, नमाज फर्ज नमाज वो भी भाई और सहरी भी नहीं किए और फिर वो नियत कर लेते हैं रोजे, फिर वो नियत कर लेते हैं रोजे, आज सुबह वाला सही है रोजा होगा, लेकिन ये कि सुन्नत रसूल का तर्क साबित हुआ, आपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेहतरीन सुन्नत को छोड़ा। और दूसरी बात ये कि इस बहाने जो है आपकी जो है फजर की नमाज जो लोग सहरी का एहतमाम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक कोई ही शायद ऐसा हो कि उसे खा के दोबारा सो जाता हो, वरना उसके दिल के अंदर कम से कम इतना एहसास रहता है कि जब मैं इस वक्त उठ गया हूँ, मैंने सहरी का एहतमाम किया है तो वक्त ही कितना है, मैं जल्दी चलूँ मस्जिद के अंदर, थोड़ी बहुत पर अल्हम्दुलिल्लाह अव्वल वक्त एहतमाम भी होता है नमाज अदा करने के बाद आप करते हैं, तो सहरी खाने में गफलत न की जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक बयान फरमाया, फसलु मा बैन सियामिना व सियाम अहले किताब कुल मुस्लिम, सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1096 है, हमारे और अहले किताब के रोजों के दरमियान फर्क करने वाली चीज जो है सहरी का खाना, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया यहाँ तक हमें उभार दिया है कि चूंकि बेशतर मामला में आप शरीयत मसाइल का आप देखोगे अहले किताब के वो मसाला की मुखालफत का हुक्म हमें दिया गया है, उनके खिलाफ जाने का हुक्म दिया गया है। इस हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलखुसूस वादे तौर पर इस बात का हुक्म दे करके वादे कर दिया है कि सहरी मत खाओ, सहरी खाओ अगर सहरी तर्क करोगे सहरी खाना छोड़ दोगे तो फिर ऐसी सूरत में हमारा ये रोजा जो है अहले किताब जो के रखते हैं वो भी अहले किताब भी होकर रखते हैं, यहूद भी होकर रखते हैं, नसारा भी होकर रखते हैं, ध्यान है, लेकिन फर्क क्या है उनके और हमारे रोजे के दरमियान के, वो बगैर सहरी खाए हो रहते हैं और हमारी सुन्नत ये है और हमारा तरीका यह है कि हम सहरी खा करके रोजा रखें। सहरी के हवाले से कुछ और चीजें भी हैं, जैसे कि सहरी खाने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से जो हमें इल्म होता है वो ये कि सहरी खाने में ताखीर न करें, आखिर वक्त में आप भी जो है खाए बहुत ज्यादा एक घंटे पहले एक घंटे पहले ना खाए बल्कि आधा घंटा रहे पौरा जो है 15 मिनट रहे 20 मिनट रहे तब आप जो है सही खाए। और इसमें काम करने में फायदा ये है कि जो एक लंबा पीरियड आपको उसके बाद जो गुजारना है ताकि उसमें आपको परेशानी हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही नहीं कि इस पीरियड को कम करने के लिए आखिर वक्त में जो है सुन्नत करा दिया, बल्कि यहाँ तक भी फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सहरी खाने में खजूर का इस्तेमाल ये सबसे अफजल है। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज है, निअमस वल मुमिन अत्तम, मोमिन की सबसे बेहतरीन सहरी वो खजूर, और उसकी हिकमतें इल्लतें अहले इल्म ने बयान की है कि चूंकि खजूर के अंदर गिजाइयत जो है सबसे ज्यादा पाई जाती है, सबसे ज्यादा उसके अंदर जो है गिजा के नूडल्स मौजूद होते हैं, ताकत जो इंसान के लिए देते हैं, तो इस वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज के इस्तेमाल के हवाले से उम्मत को उभारा और तालीम दी कि सबसे बेहतर यह है कि आदमी सहरी के अंदर जो है खजूर का इस्तेमाल करे। इसी तरह से एक अहम मसला इस सिलसिले में यह है कि अगर सहरी खाते हुए आदमी ऐसे वक्त में उठ रहा है बिल्कुल लास्ट टाइम में कि वो देख रहा है कि बिल्कुल 5-6 मिनट बाकी रह गई है ये कि अजान शुरू हो चुकी है, तो अब वो क्या करे, तो जितना भी वक्त उसके लिए ये मिल रहा है मौसिन के लास्ट कलीमे तक अदान के आखिर तक जो भी वक्त उसके लिए मिल रहा है वो उसमें जो भी कुछ उसके उसके लिए मुमकिन है वो अपनी हाजत पूरी कर ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में सही करने की रिवायत मौजूद है, फरमाया कि अगर तुम ऐसे वक्त में सहरी खाना शुरू करो कि जब मौसिन अदान दे रहा है तो जो तुम्हारे हाथ में खाने पीने का जो बर्तन है उससे तुम अपनी हाजत भर ले लो, यानी अदान के दौरान भी लेना गलत नहीं है, लेकिन इस सिलसिले में मेरा शुभ थोड़ा एहतियात हमें करना होगा, क्योंकि बहुत से लोग हैं वो अजान का जो एहतमाम करते हैं वो आखिर वक्त में नहीं, वो रिंग वगैरह बजाते हैं अलार्म बजाते हैं उसके जरिए से आखिर वक्त की जो है निशानदेही करते हैं, लोगों को आगाह करते हैं और एंड हो चुका है हम खाना पीना बंद कर रहे हैं और वो भी मिनट के बाद फिर अजान दी जाती है तो उस अजान का एहतमाम है। अजान का उसका एहतमाम है कि जहां पर बात एहतमाम इस बात का किया जाए कि अव्वल वक्त में जो है अजान दी जाए तो उस अजान के जरिए से मिला शुभ उस अजान के आखिर तक जो है सहरी खाई जा सकती है। इसी तरह से इफ्तार करना ये रोजे के अहम आदाब में से है,
और इफ्तार से जुड़े हुए लिखे की मसाइल है, चुनांचे सबसे पहले तो हमारे सामने इसका वक्त होना चाहिए। वक्त के हवाले से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज है, जब रात यहाँ से चली जाए, जब रात यहाँ से आ जाए, वो अंधर नगा और दिन इधर से चला जाए, यानी जो है दिन जो है चुप जाए, मगरिब के टाइम पे उसकी बिजलियां चुप जाए, वो गरबत शम्स, अल्लाह के रसूल ने आगे वादे तौर पर सूरज का नाम भी लिया, और सूरज चुप जाए, दिन के बाद लगा तक हो जाए कि सूरज चुप गया, तकत अपना साइन और हो गया आपको का रोजा इफ्तार हो गया, यानी रोजादार का इफ्तार हुआ हो गया। ये हदीस बिल्कुल वाजह है इस बात पर कि ना हमें अजान के इंतजार की जरूरत है, ना किसी अलार्म के इंतजार की जरूरत है। अगर टाइम हो गया है, हमारे पास कैलेंडर मौजूद है, हमारे पास घड़ी मौजूद है, सही वक्त बता रही है, तो फिर उसमें आगे पीछे न किया जाए, आप जो है रोजा अपना खोल लें। जानने के बाद भी आमदन आदमी जो है तासीर करे, इफ्तार करने में एहतियाती तौर पर कुछ वक्त ले, जैसा कि उमूमन किया जाता है कि दो चार पांच मिनट तक का वक्त एहतियाती तौर पर लिया जाता है, या बहुत से लोग देख रहे हैं कि वक्त हो चुका है, उसके बाद इंतजार करते हैं अजान का। उमूमन यकीन जो है हालांकि एहतमाम इस बात का होना चाहिए कि मुअज्जिन वो बिल्कुल थोड़े वक्त पर हुजूर मुंह में अपना इफ्तार करे, और फौरन जो है मुअज्जिन को चाहिए कि वह अजान दे, क्योंकि बहुत से लोगों के पास वाकईतन घड़ी या अलार्म नहीं होता, कुछ इस तरह की चीजें नहीं होती, कैलेंडर नहीं होते, तो फिर ऐसे लोग जो है इंतजार में होते हैं अजान, तो उसे चाहिए कि अजान अगले वक्त में दी जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में बिना शुबा अलार्म के तौर पर लोगों को बतलाने के लिए अजान ही सही का आखिर वक्त के लिए बतलाने के लिए होती थी, और इफ्तार के लिए भी जो है अजान ही होती थी। इफ्तार का टाइम हो चुका है यानी अजान दी जाती तो लोग जो है इफ्तार कर लेते, ऐसा नहीं कि पहले अलार्म बजाया जा रहा है, कोई संत बजाया जा रहा है और उसके बाद में कुछ वक्त के बाद में फिर जो है अजान दी जाए, बल्कि अजान का एहतमाम अव्वल वक्त में ही होना चाहिए, यह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। बल्कि हदीस में मिलता है कि दो अजानें खास तौर से शहर के वक्त में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दी जाती, एक अजान जो कि अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो एक नाबीना सहाबी थे वो अजान देते थे, तो इस बात की का ऐलान होता था कि लोगों शहर का वक्त हो गया है, जिसको शहर खाना है शहर खाने वालों को चाहिए कि वो शहर खा लें, शहरी कर लें, और फिर उसके बाद में हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु अजान देते थे, और जो इस बात की अलामत होती थी कि अब वक्त जो है आखिर हो चुका है और शहर खाना बंद कर दे। और इस सिलसिले में वादा बिहारी से ये भी बात साबित है कि पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वक्त के हवाले से सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप लोग जो है ये जो अजान दी जाती थी बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु जो आखिर वक्त की अजान देते थे, इसके और उसके बीच में कितना वक्त होता, यानी शहर हमें ताखीर करने की जो सुन्नत है कि आखिर वक्त में खाओ तो कितना आखिर वक्त में खाओ, उसका इस हदीस से पता चलता है। जिक्र करते हैं रावी हदीस जवाब जवाब देते हुए कि तकरीबन 50 आयतों के बगैर, यानी एक तरह से 15-20 मिनट के वक्त में आराम से जो है 50 आयतें तिलावत की जा सकती है, या हद से हद 25-30 मिनट का वक्त जो है लग सकता है, तो कितना वक्त पहले ही आदमी को खाना चाहिए, बहुत ज्यादा पहले आदमी को सहर नहीं करना चाहिए। इसी तरह से इफ्तार के हवाले से एक अहम बात यह है कि इफ्तार करने में जैसे कि बात आ चुकी है कि जल्दी करना चाहिए, बहुत ज्यादा उसमें तादीर न की जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के हवाले से ये बात समाप्त फरमा रहे, फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला यज़ालु नासु बिखैरिन मा अज्जलु फी सही बुखारी हदीस नंबर 1957 है, लोग बराबर खैर रहेगी, मेरी हिम्मत खैर के अंदर रहेगी जब तक कि वो इफ्तार में जल्दी करेंगे। और एक हदीस के अल्फाज है ला यज़ालु दीनु ज़ाहिरन मा अज्जलु नासु फित्र लिअन्न अल-यहूद वन-नसारा युनफिरून अहमद जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 337, दीन बराबर गालिब रहेगा, अज्ञान बाकी ना पर जो दीगर धर्म इस दुनिया के अंदर पाए जाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये दीन है बराबर दीन है इस्लाम बराबर उन पर गालिब रहेगा जब तक के लोग इफ्तार में जल्दी करेंगे, क्योंकि यहूद और नसारा बहुत ताखीर कर रहे हैं, वक्त हो जाने के बाद भी लोग एहतियाती टाइम लेते हैं, वो ताखीर से जो है इफ्तार करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर भी उनकी मुखालफत का हुक्म दिया, यानी
इफ्तार के अंदर आप ने न सिर्फ अपना हुक्म सुनाया कि इफ्तार में तुम्हारा कर्ज अमल होना क्या चाहिए, बल्कि यहूद नसारा की मुखालफत से जोड़ करके मजीद ताकीद कर दी कि एहतियाती तौर टाइम नहीं देना है, वक्त हो जाने के बाद ताखिर नहीं करना है, ये बेहतर नहीं है क्योंकि ये अमल तो यहूद नसारा है पहले किताब का है और मैं तुम्हें उनकी मुखालफत का हुक्म करता हूँ। तो इफ्तार के अंदर जो है वक्त पर इफ्तार किया जाए, रोजा किस चीज से इफ्तार किया जाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस से साबित होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर यानी पसंद फरमाते थे ताजा खजूरों से इफ्तार। वो चीज अगर हमें दरकार नहीं है जाहिर सी बात है यहाँ पर बड़ा मुश्किल है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद सूखे खजूरों से जुहार जिसे हम कहते हैं ताजा खजूर हमारे लिए बिलाशुबा मुमकिन है, इन चीजों को जो आज हमारे मार्केट में मिल रही है भी जो है तक खजूरों में आएंगे तो उससे किया जाए, लेकिन अगर वो चीज हमारे दरकार नहीं है तो छुहारा से, और वो चीज भी अगर नहीं है तो आपकी तरह में तीसरी चीज भी है कि पानी से आप पानी से इफ्तार करें और उसके बाद में जो है दीगर चीजें आपने इफ्तार करते हुए वक्त दुआ क्या पड़े। दुआ के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत है, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व अला रिज़्क अफ़तर, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व अला रिज़्क अफ़तर। इसमें अल्बत्ता कुछ जो अल्लाह मोहिनी ने कसम तो वही काम तो वाली का तवक्कल तो वही काम तो वाली का तवक्कल तो ये इजाफा है, उमूमन लोगों को ये पूरी दुआ आती है अल्लाह अल्लाह ने कहा तो ला रहे हैं अल्लाह मोहिनी ने कसम तो वाला रिश्ते का अफ़र तो इतने अल्फाज को जो है जिक्र किया है, हालांकि इस पर कलाम है बहुत ही सीधा लेकिन जिक्र किया अल्लाह अल्लाह ने कहा तो ला रहे हैं दीगर ग्रुप के साथ मिलकर के ये जो है कमी हो जाती है। लेकिन इसके अलावा एक और दुआ है जिस पर किसी का कलाम नहीं, जिस पर किसी का कलाम नहीं है और वो बिल्कुल ऑथेंटिक है, वो दुआ है इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह इंशाअल्लाह और फिर जो है इफ्तार शुरू करें, यह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है। इसी तरह से इफ्तार कराना ये बहुत बड़ा महबूब काम है, इफ्तार कराना रोजादारों को साइमीन को अगर अल्लाह ने हमें नवाजा है तो इफ्तार कराना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में बड़ी जो है खुशखबरियां सुनाई है कि जो शख्स रोजादारों का रोजा इफ्तार कराता है तो अल्लाह ने बताया जो रोजा रखने वाले को रोजा का सवाब अता फरमाएगा, इफ्तार कराने वाले को उसके बगैर सवाब अता फरमाएगा भले इसके कि उसके रोजे के अंदर किसी तरह की कोई कमी की जाए। और चाहिए कि वो रोज जो रोजा रख जो रोजा इफ्तार कर रहे हैं किसी दूसरे के यहाँ तो उनको चाहिए कि वो उनके लिए दुआ दें, अफ्तार अंदर सुआयूम व अगर दुआ की उन अबरार व तनसरत अलैकुम मलाइका, ये दुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई है, ये दुआ हमें जो है देना चाहिए, उनको सीखने की और जानने की जरूरत है। वक्त बड़ा कम रह गया है लेकिन मुख्तसर तौर पर मैं आपके सामने कुछ और चीजें उनके शेर में उसी में एक फतवा जो कि रोजे के आदाब के हवाले से है जिक्र करवाते हैं। रोजादार को चाहिए कि वो कसरत के साथ इताअत और फरमाबरदारी के काम अंजाम दे, हर किस्म के ममनू काम से परहेज करें, उस पर वाजिब है कि वो फराइज की पाबंदी करें, हराम कामों से दूर रहे, पांचों नमाजों की पाबंदी करें, झूठ गीबत धोखा सूदी मामला और हराम और गैर से इज्तिनाब करें। ये इनाम इब्न कुसैम जो कि सऊदी अरब के मुफ्ती आलम अपने वक्त में रहे उन्होंने रोजे के आदाब के हवाले से जिक्र किया। बिलाशुबा बहुत से लोग हैं जो रोजा भी रखते हैं झूठ भी बोलते हैं, जो रोजा भी रखते हैं गीबत भी करते हैं और भी दुनिया भर के जो है इधर उधर के जो है मामला गुनाह पर अपनी जो है उम्र अंजाम देते हैं, रोजादार के लिए तमाम उम्र से नहीं देते किसी भी सुख ये तो हमेशा के लिए तमाम चीजें ममनू है, लेकिन रोजादार के लिए उसके रोजे पर अंदाज होने वाले अमाल अगर आदमी उम्र पर अंजाम देता है और रोजा भी रखता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस से साबित है मतलब ये था और उसे जोर वाला अमल भी फले सलीला इरादतु अय्यतु अय्यतु ताहु शाह कि जो शख्स झूठ और झूठ पर अमल करना जो है न छोड़े झूठ बोले तो अल्लाह को कोई हाजत और जरूरत नहीं है इस बात की कि वो अपना खाना पीना छोड़े। तो हदीस से ये बात बड़ी वाजे तौर पर साबित है कि रोजादार को तमाम चीजों से रुकने की जरूरत है। इसी तरह से रोजादार के लिए बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो रोजे और दौरान रोजा जायज है उनसे रोजा खराब नहीं होता मगर आदमी उन्हें उनको अंजाम दे लेता है या ये कि उससे वो सरसद हो जाती है तो शख्स शुभ में पड़ जाता है और परेशान हो जाता है कि मेरा रोजा बरकरार है कि नहीं। तो जायज जो चीजें हैं मुख्तसर तौर पर सुन लें, मुबारक के बगैर कुल्ली करना, नाक में पानी चढ़ाना ये जायज है,
खुशबू आदमी लगा सकता है, गर्मी की वजह से गुस्ल करना रोजेदार के लिए जायज है। आदमी को शिद्दत जो है परेशान कर रही है, शिद्दत है रोजा से वो परेशान है, तो जरा गुस्ल हासिल करने के लिए, ठंडक हासिल करने के लिए वो जो है गुस्ल कर सकता है, कर सकता है। बहुत से लोग हैं जो इन तमाम चीजों से मना करते हैं, तेल लगाने से, खुशबू लगाने से, गर्मी की वजह से, कहते हैं कि इंसान के जिस्म के अंदर फसाम है वो नहाएगा तो पानी जाएगा, वो खुशबू लगाएगा तो खुशबू अंदर जाएगी, इतना ज्यादा एहतियात करते हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, जिस साथी को गरीब के दर्द तो मैं वो गरीब दे सकता हूँ बाद में। इसी तरह से हालत जनाबत में रोजा रखना और बाद में गुस्ल करना, आदमी बिल्कुल ऐसे वक्त में रुक रहा है, उसको रात में जो है बीवी से मिला और वो सो गया, उस वक्त गुस्ल न किया, हालांकि होना चाहिए उसी वक्त गुस्ल कर लिया जाए, लेकिन बाद में वो ऐसे वक्त में उठा कि अब वक्त नहीं है, तो उसको चाहिए कि जो वक्त है उसमें पहले सहर खा ले और बाद में गुस्ल कर ले। इसी तरह से सींगी लगवाना, यानी जिसे हम कपिंग यूरोपी के नाम से जानते हैं आज के वक्त में, हासिल भ्रूण को, खराब भ्रूण को निकलवाना, वो अमल जायज है। और इसी की बुनियाद पर बात ये बात भी है कि अगर जरूरत पड़ जाए इमरजेंसी में तो खून दिया जा सकता है, क्योंकि उसमें भी खून निकलवाया जाता है, हासिल भ्रूण तो खून दिया जा सकता है। सुरमा लगाना ये जायज है, बीबी से कोसो करार होना, बशर्ते के आदमी जो है अपने ऊपर जब्त की जब्त रखता हो, कंट्रोल रखता हो, तो बहरहाल अमल अपने आप में जो है जायज है। लेकिन जो शख्स को खदशा हो कि भाई मुमकिन है वो आगे का अमल जो है मुमकिन है इससे आगे बढ़ जाए, तो फिर ऐसे सूरत में आदमी के लिए जायज नहीं है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो चीज साबित है बताते उसी हदीस के अंदर है कि मैं तुम सब में अपने ऊपर जब्त करने वाला सबसे ज्यादा हूँ। इसी तरह से हड्डिया का जायका चखना ये जायज है, औरत की चूंकि जिम्मेदारी होती है घर के खाना बनाने की, बहुत से लोग होते हैं जो देश में आ जाते हैं, तो औरत जो है खाना हल्का चख सकती है। भूख निकलना ये आदमी को, बहुत से लोगों को प्रॉब्लम होती है, वो बार बार भूख आता है, वो शिकायत करते हैं क्या करें, तो भूख निकला जा सकता है। इसी तरह बिना कष्ट किसी चीज का अंदर दाखिल हो जाना, अचानक जो है कोई मक्खी चली गई, कोई और चीज चली गई, तो उससे आप परेशान ना हो, रोजा खराब नहीं होगा। नाक में दवा डालना, मेहंदी लगाना, ये तमाम भूल जाएगी। और जिन चीजों से रोजा टूट जाता है, आदमी खाना पीना कर ले जान बूझ करके हमारा अगर भूल करके हुआ है तो रोजा खराब नहीं होगा, क्योंकि हदीस से साबित है कि उसे अल्लाह ने खिलाया, उसे अल्लाह ने पिलाया, तो वो उस ऐसे शख्स को जो अमतन जो खा पी ले तो उसका रोजा खराब होगा भूल करके। इसी तरीके से जिमा करने से रोजा ना शुभ टूट जाता है, अमतन तय करने से रोजा टूट जाता है। खुद से तय आ गई, आज ही सुबह मेरे साथी ने मसला पूछा, तो अगर खुद से तय आ गई है तो उससे रोजा खराब नहीं होगा, इससे साबित है। लेकिन हाँ, जानबूझ करके आदमी अपना हाथ डाल करके कुछ इस वजह से तय कर रहा है तो फिर रोजा खराब हो जाएगा। इसी तरह से हैज या निफास शुरू होने से भी रोजा टूट जाता है, और तो हैज का पीरियड जो है शुरू हो गया बिल्कुल आखिर वक्त में अगर शुरू हो रहा है, तो बहरहाल अल्लाह के सिलसिले में है आखिर वक्त में सूरज गुरु होने वाला है, उससे थोड़ा पहले शुरू हुआ तो रोजा तो खैर खराब हो गया, लेकिन जिक्र किया है कि उसे बरकरार रहना चाहिए, अलबत्ता उस रोजे की जगह बाद में जाकर के वो कजा भी दे, उसको भी बरकरार रखे बाद में चल करके कजा दे। इसी तरह निफास यानी कि बच्चा पैदा होने के बाद जो औरत को आजा लाही होता है एक लंबा वक्त, तो इसमें भी इसकी वजह से भी जो है रोजा टूट जाता है। तो ये तमाम चीजें थी जो मैं मुख्तसर तौर पर मसाइल की रोशनी में रोजे के हवाले से जरूर समझी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है बारिकान आप सभी को कुरान सुन्नत की तालीमात के मुताबिक अपने रोजों को मुकम्मल करने के मौके बता फरमाएं।